तो हेलो भाई लोग, कैसे हो? ये मेरा 14 प्रो मैक्स है और इसमें अभी एक सेकेंड मैं जूम कर लूँ। BGMI का साउंड नहीं आ रहा है। मैं वॉल्यूम पहले बढ़ा देता हूँ, पूरा फुल कर देता हूँ। ओके, सो BGMI मैंने ओपन कर दिया आप लोगों के सामने। मैं बेसिकली दो तरीके बताने वाला हूँ। इससे अगर आपका मतलब साउंड नहीं आ रहा होगा तो आ जाएगा 110%। कोई सा भी गेम हो, कोई दिक्कत नहीं है। आईफोन में अगर आपके इशू आ रहा है कि ऑडियो नहीं आ रहा है इन गेम, तो फिक्स तय है। ओ माय गॉड, अपडेट आ गया यार। ओके, अपडेट हो गया। 2 मिनट होल्ड कर लो जस्ट। और वॉल्यूम मैं एक बार और दिखा देता हूँ। फोकस कर यार। ये वाला वॉल्यूम का है भाई, और ये ब्राइटनेस है। ठीक, ब्राइटनेस कम रखते हैं भाई। वॉल्यूम पूरा कर दिया मैंने। ओके, अभी तो ट्रिक पता चला। तो आपको सेटिंग में जाना है, कोई सा भी गेम हो भाई, कोई सा भी गेम हो, और उसके ऑडियो कंट्रोल में जाना है आपको। ये BGMI का मैं बता दे रहा हूँ वैसे। तो ऑडियो में जाना है आपको। ऑडियो में जाके यहाँ पे आप देख लेना कि मास्टर वॉल्यूम होगा एक, ठीक है। मास्टर वॉल्यूम पे यहाँ पे देख लो। अगर अनटिक कर दिया जाए तो बॉक्स खाली हो जाता है, और इसको अगेन टिप दिया जाए तो फिर बॉक्स भर जाता है। तो ये वाला मास्टर वॉल्यूम हमेशा से ही ऑन होना चाहिए। एंड यहाँ को कट करता हूँ, और भाई गेम में साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, देख सकते हो। अब जो सेकंड वाला ट्रिक है वो चुटकी में करता हूँ मैं सॉल्व। वो है आपके आईफोन का अलर्ट स्लाइडर। तो खैर इसे मैं देख लो, ऊपर करता हूँ आप लोगों के सामने। एक सेकेंड। ओके भाई, देख लो साउंड आ गया। यही प्रॉब्लम हो सकता है भाई। मैं 110% लिख के ले लो मेरे से। आपके फ़ोन में यही प्रॉब्लम होगा, तो चेक कर लेना और बताना कि यही प्रॉब्लम था या कुछ और। वेल, मैं इसे अगेन नीचे कर देता हूँ। नीचे करना था या ऊपर? ओके, तो चेक कर लेना भाई। अगर फिर भी नहीं सॉल्व होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट राइट करना। मैं अगले वाले वीडियो में सॉल्व कर दूंगा 110%।